मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाया था जिसने बताया था कि गाड़ी जब भी स्टार्ट करते हो तो इसमें चीची चीची का साउंड आता है, वो आता है आपके बेल्ट का। तो बहुत सारे लोगों का कमेंट आया कि इस पर साबुन लगा लो, उससे आपकी आवाज़ बंद हो जाएगी, या हल्का सा ऑयल डाल लो। ऑयल और साबुन लगाने से जो बेल्ट है वो लुब्रिकेट हो जाता है। वो जब घिसता है तो उस टाइम आवाज़ नहीं आती, लेकिन आपका बेल्ट उस टाइम पे स्लिप मार रहा होता है, वो आवाज़ नहीं निकालता। तो इसका बेस्ट ऑप्शन ये है, या फिर तो अपना बेल्ट टाइट करवाइए या फिर चेंज करवाइए। अगर बेल्ट आपका चलती गाड़ी के अंदर टूटा तो इसका रोटेशन स्पीड बहुत तेज़ होती है और ये टूट के किसी न किसी बॉडी पार्ट के ऊपर लगेगा और आपका मोटा खर्चा आ जाएगा। ज़्यादातर जो बेल्ट टूटता है वो बीच में से टूटता है, यानी ये बेल्ट है आपका और बेल्ट यहाँ से आधा टूटेगा, यूँ कटेगा, और यहाँ से इतना टुकड़ा इतना सा वो कहीं पे भी आपके किसी बॉडी पार्ट पे लगेगा तो वो नुकसान करेगा। तो इसीलिए साबुन या ऑयल वगैरह लगाने से अच्छा अपना बेल्ट चेंज कराएं या टाइट करवाएं। और बेल्ट कैसे देखना है ख़राब है या सही, इसका जवाब अगली वीडियो में देंगे हम।